Because today in this session, we are going to cover control statement in C++. Control statement is what? Anyone of you, any rough idea about control statement? Control statement means if else. Please reply. Be in touch with me throughout the session, please. What do you mean by control statements? Anyone of you? Control statements. If else. What is if else? Okay. This is your basic if else structure. What it exactly it is and why it is required. This is a control statement, and number of times we like encountered a situation when there are two options where we want either one. Mean to say, I'm having two options. मुझे इन दोनों में से किसी एक को choose कर रहे हैं या एक का output चाहिए. दोनों का output मुझे इकट्ठे नहीं चाहिए. At that time, we control the statements. We control the outputs, and that outputs can be controlled by if and else. Means, yeah, check condition, if else, yeah, exactly. No if else, it is branching statement. Yeah, either way you can say it's a branching statement, it's a control statement, we check the condition. So let me tell you the structure of it. Here, if, where we put the condition. If that condition gets satisfied, then the block will get execute. The highlighted mark, jo block hai, it will get execute. If the condition doesn't get satisfied, if it is false, then the else part gets execute. So we have two options, either if or else. How we can implement it in C++? Let me give you one small example. Let's suppose I'm having a two variable or two values. From that two values, I need to print which one is greater. Which one is greater? So first of all, as per rule, I'll declare two variable A and B. I'll ask two numbers, C out. Enter two numbers. I'll take input for two numbers A and B. The two values can be accepted in a single statement, seen A and B. So we don't know what user will input in A, what user will input in variable B. Whatever the value will be entered by user, the my requirement is what? I need to print the greater one. Mujhe check karna hai in dono mein se, hello, mujhe in dono mein se, which one is greater. So I'll just put the condition over there. If A is greater than B, this is the condition by using a relational operator. I'm comparing the two variables over there, the value of two variable. If A is greater than B, then I'll write here C out A is greater. Else, if the condition doesn't get satisfied, so I can print here C out B is greater. In this way we can give the message. Now I'm having a two statement, A is greater and B is greater. From these two statements, A or B, only one statement will get executed. It's totally depending on the condition. If it is true, then A is greater. If it is false, then B is greater. Let me run this code. One error is there. I missed the semicolon over there. So let me run this code. If I run this, enter two numbers. I'm entering two numbers, 6 and 8. There are two numbers which is entered by user, 6 and 8. The output should be 8 is greater, but 8 I have represented here as a B. So the output would be B is greater. I repeat it this time. I entered 8 first, then 6,
So now A is greater because I have entered in variable A. Let's इसको थोड़ा सा dynamic करते हैं. Instead of A or B, I want with value I should get the output. So that can be done by like this. We'll just take it out variable A and variable B out of the double quotes, and we'll separate it by the output operator. And I'll implement same here, output operator and B. So here A and B are the variables, which is out of the double quotes. It will give a value, and the value which is given in double quotes, it will print as it is. I'll compile it again. 5 and 8 is greater. I compile it again. 88 and 55, so 88 is greater. So this is what comparison, which one is greater, we are getting the output for this. One more thing, curly braces start and curly braces close. You must be having an idea, this is the body of the if. Curly braces start and close is the body of the else block. So there are two blocks, if block and else block. If I remove this block, curly braces, I have removed from here. Same with the else, doesn't matter. It's an optional, pure optional, if you use it if or else with the curly braces and without a curly braces. If I run it again, 33, 55 is greater, it is again running in the same way, 66, 99 is greater. So what is the use of curly braces? Anyone of you can answer me, what is the use of curly braces? Why we give curly braces? Jo bhi maine yahan se remove kiya hai, what is the use of curly braces? This is what I am doing indentation. Indentation is a properly arrangement of your code so that ki the thing can be visible ki is block ke andar ek hi statement hai aur is block ke andar ek yahi statement hai aur main ke andar we have main ka curly braces and close, we have the entire statements within a main block. So any one of you can tell me what is the use of this curly braces, when I need to use it, when it is mandatory and when I skip this. Abhi maine kiya with curly braces or without curly braces, what is the use of it? Any one of you, where you all are, reply please. Any one of you, what is the use of curly braces? No or don't know? No? Okay, I tell you. Curly braces is required when you have more than one statement in a block. If you have a single statement, either an if or an else, then no curly braces are required. It is purely optional. It is purely optional. More than one statement, use only braces, exactly. And don't know, I'm telling you, if one statement is there, then if the single statement is there, right now I'm having a single statement. हमें यहाँ पे दो तीन चीजें डिस्कस करनी है, सिर्फ ग्रेटर देन स्मॉलर देन करके खत्म नहीं करना. We'll just इसके अंदर तक झांकना है how it works. There are many number of things अभी जो मुझे यहाँ explain करना है. अभी मैं सिर्फ डिस्कस कर रहा हूं कर्ली ब्रेसेस के बारे में. एंड इफ द कर्ली ब्रेसेस आई रिमूव, देन ओनली वन स्टेटमेंट गेट्स प्रोसेस्ड. वो कैसे होगा वो भी मैं विद एग्जांपल अभी बता रहा हूं. अभी सिर्फ एक ही स्टेटमेंट है, तो इट्स माय चॉइस इफ आई यूज इट और डोंट यूज इट. आई कैन स्किप इट और आई कैन यूज इट. बिफोर दिस आई वॉन्ट टेल यू वन मोर थिंग, एल्स इट इज अगेन अ प्योरली ऑप्शनल. You can have only if block without else. But remember one thing, you can have if block without else, write it anywhere so that you can remember it, but you can't have else without if. I'll show you once ki what kind of error it will give and why the error will be there. So just note it down, we can have if block without else block, but you cannot have else block without if block. उससे क्या होगा वो प्रैक्टिकली भी मैं अभी डिस्कस करूंगा. जस्ट बिफोर दिस, इफ आई रन ओनली दिस पार्ट, वो कह रहा है एंटर टू नंबर्स. हमने इनपुट किया 67
एंड 89. तो 67 इस समय ए में गया, 89 मेरा बी में गया. तो इफ आई एग्जीक्यूटेड, तो राइट नाउ आई एम हैविंग द वेरिएबल बी वाला वैल्यू इज ग्रेटर देन ए वाला वेरिएबल. तो 89 इज ग्रेटर बट नो आउटपुट विल बी देयर. व्हाई इट इज सो? बिकॉज वी हैव नो एल्स ब्लॉक. तो एल्स ब्लॉक नहीं है तो नथिंग विल हैपन, बट आपको एक आउटपुट नहीं मिलेगा. तो इफ इन केस कंडीशन फॉल्स होने पे, इफ यू वांट एन आउटपुट देन वी नीड एन एल्स ब्लॉक, अदरवाइज इट इज नॉट रिक्वायर्ड. सो इफ अब मैं इन वैल्यू को चेंज कर रहा हूं, आई एग्जीक्यूटेड अगेन. 66 हमने ग्रेटर वैल्यू पहले कर दी और 55 स्मॉलर वैल्यू बाद में करी. तो नाउ 66 ए के अंदर है तो कंडीशन इज ट्रू, 66 इज ग्रेटर देन 55, ए इज ग्रेटर देन बी. तो नाउ यू विल बी हैविंग एन आउटपुट 66 इज ग्रेटर. Else block नहीं है तो अगर condition false हो रही है तो no output will be there. If this statements get true, then you will have the output. This is one of the thing. Now, here I am going to ask one question. Please reply me, all of you. I am just discussing what kind of output will be. Here, मैं user से भी accept नहीं करवा रहा अभी value. हमें कोड के साथ इसका आउटपुट देखना है. आई एम हैविंग द वैल्यू ऑफ ए इज 7 एंड द वैल्यू ऑफ बी इज हैविंग अ 10. नाउ आई हैव रिटन हियर ए इज ग्रेटर देन बी. आई एम नॉट गिविंग एन आउटपुट ए इज ग्रेटर बी इज ग्रेटर, वी आर जस्ट गोइंग फॉर अ टू स्टेटमेंट्स. तो आई राइट हियर हेलो सी आउट Hello everyone. This is a small query. A is having a value 7, B is having a value 10. I have put a condition without curly braces. If A is greater than B, what will be the output? I am waiting. Reply me fast. What will be the output? A is greater than B. Yes. It will execute it infinitely. Infinitely is nothing. यहाँ पे तो infinitely वाली कोई बात ही नहीं है. We are not doing loops. जब हम loop करेंगे तब वो infinite की बात आती है. अभी तो सिर्फ statements control हो रही हैं. It is true, so it shows hello everyone. The condition is true or false? Check it again. Condition is true or false? I think condition is not true. Condition is false. If it is true, so it will show hello everyone. And if it is false, then okay, I do agree. अगर condition मेरा true होता है तो ये hello everyone पूरा देगा, but why? और अगर condition false होता है तो output क्या देगा? It will give everyone. Exactly. Why it is so? Let me run it first of all. Everyone. तो hello कहाँ गया? Why it is so? The reason behind why? The reason behind. Right now A is greater than B, the condition is false because A में 7 है, B में 10 है, A is greater than 7, not at all. तो A is not greater than 7, condition is false. और अभी अभी हमने discuss किया कि अगर curly braces नहीं होता तो only single statement is there which gets included within if, the scope of if. तो अभी if के scope में सिर्फ hello आ रहा है, everyone नहीं आ रहा, everyone is out of the if. So doesn't matter, condition मेरी true है या false है. Everyone will execute always. Everyone तो आएगा ही आएगा, इसका if से कोई मतलब नहीं है क्योंकि मैंने यहाँ curly braces नहीं लगाए, curly braces नहीं लगाए. तो if के अंदर you have only one statement in the scope of if block, we can say only hello is there. There is not curly braces, nothing तब, nothing तो अभी कुछ है ही नहीं. Nothing dear, nothing is nowhere. The reason behind, अभी मेरे पास everyone है और everyone it is out of the if block. If block में नहीं आ रहा है हमारा, ठीक है. Now if I put curly braces, hello everyone. At this time, if the condition is false, then nothing will be there. मतलब no output will be there because now हमने if का scope बढ़ा दिया है. We have now two statements within if block by using this curly braces. Right now you are having a two statements. So this time if the condition is false,
then no output will be there. If the condition is true, then hello everyone will be there. Let me execute. No output, because else is nowhere. Or everyone jo hai hamara curly braces mein aa gaya, scope hamara bad gaya hai. Is that clear? So if I write, cut it from here and paste it here, ye pehle ki tarah ho gaya. Ab curly braces ke saath hai, pehle without curly braces tha. It's the same thing. If I am giving hello everyone, condition is false, it is out of the if, so it will print everyone. Is that clear? If the both conditions are true, like main yahan par value change kar deta hu, mere paas yahan par 17 ho jata hai. So now 17 is greater than b, yes, it will print hello. Aur ye to print hona hi hona hai because it is out of the if block. So we have two statements right now. Hello everyone. Aur agar curly braces nahi hai to bhi. So I hope the use of curly braces must be clear to all of you. Ki curly braces kya hai? Nothing to show. If true, then everyone. Any query? Okay. Now we'll play with else. Else. Else may I'm writing here cout. Wait. All of you. Now, no curly braces is there. No curly braces. If may be nahi hai, else may be nahi hai. Humne if may bhi do statement likhi hai, else may bhi do statement likhi hai. Aur condition meri is samay true hai. Because 17 is greater than 10. Any one of you, what will happen? What will happen? Hurry up. हमने यहाँ पे curly braces use नहीं किया है, condition हमारी true है, हमारे पास hello everyone if में हमारी तरफ से हमने दिया है, else में wait all of you दिया है, output expected क्या है? Can we give empty else command? Else में कभी condition नहीं आती, else हमेशा ऐसे ही रहता है, else means no condition, because if nothing is true, then else option is there, जो print होगा ही होगा. Is that clear? तो else हमारा empty ही है, but अभी what will happen? Will print hello, okay, everyone नहीं आएगा, और लिखा हुआ है hello everyone, more, it's a very good question I'm asking here, really, our concept is there, try, don't give up, try all of you, output क्या हो सकता है, या कुछ और भी हो सकता है, क्या हो सकता है? Will print hello, सिर्फ एक hello का output आया, और hello everyone आया, any one of you, don't give up the question I'm saying, please don't give up, try, play with it, no, I tell you, error is there. ना हेलो आएगा, ना एवरीवन आएगा, ना वेट आएगा, ना ऑल ऑफ यू आएगा. एरर है यहां पे. व्हाई इट इज सो? चलो अब तो मैंने बता दिया, आई आंसर्ड, एरर इज देयर. थिंक अबाउट इट, व्हाट काइंड ऑफ एरर कैन बी देयर एंड व्हाई द एरर इज देयर. अगेन आई एम वेटिंग. पैरेंथेसिस एरर. पैरेंथेसिस क्या होते हैं? पैरेंथेसिस तो राउंड ब्रैकेट्स होते हैं. These are called parentheses, जो मैंने main में लगाए हैं. These are called parentheses, round brackets. तो parentheses, error, hello, then second statement after else, hello everyone, hello only print, no curly braces, no semicolon after wait, after wait. Okay, it's a syntax error. I put this here. It's a syntax error, but not that related one. लॉजिकल एरर जिसके बारे में मैं अभी बात कर रहा हूं, पॉइंट आउट कर रहा हूं, अभी भी एरर है. सेमीकोलन लगाने के बावजूद भी एरर है, अदरवाइज इट्स वेरी गुड यू हैव पॉइंटेड आउट कि सेमीकोलन इज मिसिंग ओवर देयर, बट अभी भी एरर है. क्या एरर है? एरर तो मैंने भी बताया अभी डियर रवि, एरर तो मैंने भी बताया. नो सेमीकोलन आफ्टर वेट, इट्स गुड पायल.
बट यू हैव पॉइंटेड इट कि सेमीकोलन नहीं है, बट मैंने सेमीकोलन लगा दिया. अभी भी सेम कंडीशन वही है कि एरर अभी भी है. आई टेल यू इफ यू रिमेंबर, अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था दो चीजें. आई एम रिकॉलिंग यू, यू इफ कर्ली ब्रेसेस इज रिक्वायर्ड व्हेन व्हेन मोर देन वन स्टेटमेंट इज देयर. राइट नाउ आई एम हैविंग टू स्टेटमेंट्स इन इफ ब्लॉक व्हिच आई एम ट्राइंग टू गिव हेलो एंड एवरीवन. तो देर आर टू स्टेटमेंट्स जो मैं अपनी तरफ से कोशिश कर रहा हूँ कि वो इफ के अंदर आए, एंड देर आर टू स्टेटमेंट जो मैं कोशिश कर रहा हूँ वो एल्स के साथ एग्जीक्यूट हो. लेकिन एरर क्या है हमारा यहाँ पे? एरर है एल्स विदाउट इफ. हमारा एल्स मिसप्लेस्ड हो गया, एल्स विदाउट इफ हो गया. व्हाई इट इज सो? मैंने अब एरर भी बता दिया है, प्लीज नॉट लेट मी नो द रीजन. अब तो मैं एरर भी बता चुका हूं. इफ कमांड डजंट कंप्लीट इट so it's an error. You gave in wait as input only curly braces after if. Look, मैं यहां पर practically proof दे रहा हूं with this question. As I told थोड़ी देर पहले, you can have only if block but you cannot have else without if. You can have if without else but you can't have else without if. तो यहां पर else without if हो रहा है. अब तो मैंने रीजन भी बता दिया, नाउ ट्राई टू टेल मी हाउ. एरर है, आई हैव टोल्ड. व्हाई एरर इज देयर, आई हैव टोल्ड. नाउ ट्राई टू आंसर मी हाउ. नो कर्ली ब्रेसेस, आई हैव टोल्ड, नो कर्ली ब्रेसेस. एल्स इफ, सो व्हाई द रीजन बिहाइंड एल्स? यहां पर हमारा, थैंक्स, एल्स हमारा मिसप्लेस्ड हो गया. क्यों मिसप्लेस्ड हो गया? क्योंकि इफ यहां पर विदाउट कर्ली ब्रेसेस है, और विदाउट कर्ली ब्रेसेस इफ इज कैपेबल ओनली टू होल्ड ओनली वन स्टेटमेंट. इफ के स्कोप में सिर्फ एक स्टेटमेंट आ रही है, सिर्फ हेलो, एवरीवन नहीं आ रहा. इस लाइन में इफ का स्कोप हमारा खत्म हो चुका है, और अगर यहां इफ का स्कोप खत्म हो चुका है तो ये एल्स तो विदाउट इफ हो गया. नो इफ इज देयर, एल्स इज विदाउट इफ. Is that clear? Or should I repeat it? Declaration error, no curly braces. I do agree, no curly braces. Scope is required. Excellent. Scope is required for if and else. Filhal, if ke liye zaruri hai. Dear, who says? Scope is required, Priyanka. Yeah, very well answered. Scope is required, kyunki if ka scope by default yahan tak hai. No curly braces is there. और यहां पे इफ का स्कोप हमारा खत्म हो चुका है. यहां खत्म हो गया तो एल्स में भी नहीं है. लेट मी पुट, लेट मी इंक्रीज द स्कोप ऑफ इफ. हम यहां पर इफ का स्कोप थोड़ा सा बढ़ा देते हैं. नाउ द कर्ली ब्रेसेस इज देयर, तो मीन इफ का स्कोप यहां से लेके यहां तक है, एंड जस्ट इमीडिएटली आफ्टर द इफ यू हैव एन एल्स. नाउ टेल मी, आई एम नॉट कंपाइलिंग इट राइट नाउ. अगेन गेस, एरर आएगा? अभी भी एरर है या नहीं है? रिप्लाई मी ओनली यस एंड नो. टू स्टेटमेंट्स विदाउट कर्ली ब्रेसेस, एग्जैक्टली. इट विल रीड ओनली वन स्टेटमेंट, इट विल नॉट रीड. इट रीड्स ओनली वन स्टेटमेंट. ये रीड करेगा नहीं, ये रीड करता है. तभी तो एरर था, क्योंकि हेलो सिर्फ विद एंड इफ ब्लॉक था. एवरीवन वाला स्टेटमेंट इफ के बाहर था. हमने इसका स्कोप बढ़ा दिया बाय पुटिंग दीज टू कर्ली ब्रेसेस. सिर्फ इफ के लिए, एल्स के नहीं लगाया. तो अभी भी एरर है या नहीं? यस, एरर इज देयर. पायल सिंह, एरर इज देयर. पायल, व्हाई? व्हाई एरर इज देयर? व्हाई डू यू थिंक एरर इज देयर? कर्ली ब्रेसेस रिक्वायर्ड आफ्टर एल्स. ओके, आई लेट यू नो, नो एरर इज देयर. समझना है कॉन्सेप्ट को, सिंबलाइजिंग याद नहीं करना. अब इस केस में कोई एरर नहीं है. इफ आई एग्जीक्यूट इट, इट विल कंपाइल्ड, इट विल गिव आउटपुट. कैसा आउटपुट आएगा? व्हाई एल्स डजंट रिक्वायर एनी आउट कर्ली ब्रेसेस, एंड इफ आई गिव कर्ली ब्रेसेस देन व्हाट विल हैपन? सी इट केयरफुली. अभी हमने क्या किया? अभी हमने सिर्फ कर्ली ब्रेसेस लगाए, इफ का स्कोप बढ़ाया. एल्स में हमने कर्ली ब्रेसेस नहीं लगाए. तो एज पर रूल, एल्स अभी भी सिर्फ वेट वाली स्टेटमेंट को अपने स्कोप में इंक्लूड कर रहा है. ऑल ऑफ यू, दिस इज राइट नाउ
ना तो if के स्टेट स्कोप में है ना ही else के स्कोप में है. Read this carefully and understand it. जो हमारा see out all of you है at this time, the code whatever is written over there, all of you वाला statement ना if के स्कोप में आ रहा है ना else के स्कोप में आ रहा है, तो ये तो execute होगा ही होगा, इसको तो होना ही होना है. ठीक है, no error is there. Let me put endl so that I can have all the outputs in different line for the clarity. Endl gives a new line. Endl means endl, and after giving any output, it will transfer the control to the next line. हमें programming तो करनी है dear. Programming के साथ साथ concepts को भी सीखना है. These are the logical concepts जो generally हमसे skip हो जाते हैं. तो वी हैव टू लर्न ऑल ऑफ दीज थिंग्स. इनके लूप होल्स क्या है, हाउ इट वर्क्स, मेन जस्ट फोकस ऑन द वर्किंग. सो राइट नाउ हियर आई एम गोइंग टू कंपाइल दिस कोड एंड जस्ट सी द आउटपुट. फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट्स मीन बाय स्कोप. ओके, व्हाट्स मीन बाय स्कोप. स्कोप मीन्स इसका एरिया. इट इज द एरिया. एरिया मीन्स कि इफ का एरिया जो है यहां से लेके यहां तक है, द बॉडी ऑफ इफ. हमने कर्ली ब्रेसेस लगा दिए तो इफ मेरा अब यहां से शुरू हो रहा है. फर्स्ट स्टेटमेंट, सेकंड स्टेटमेंट, यहां पर इफ का स्कोप खत्म हो रहा है. दिस इज द स्कोप, द एरिया कि इफ के अंदर कितना स्टेटमेंट्स है, द एरिया एल्स में कितनी स्टेटमेंट्स आ रही हैं. एल्स में नो कर्ली ब्रेसेस हमने कुछ नहीं लगाया, तो ओनली वन स्टेटमेंट इज देयर विच इज अंडर द स्कोप ऑफ एल्स. और हमारा ऑल ऑफ यू no curly braces and else, so it is out of the scope of if and else. So I'm going to compile this. First of all, see the code. Condition is 17 is greater than 10. It's true. True means if to execute hoga hi hoga, so output will be hello everyone. Fir uske baad control will get jumped from here. Yahan se control seedha jump karega aur wo all of you पे आ जाएगा, because ये ना if में है ना else में है, तो output would be hello everyone, all of you, hello everyone, all of you. It's now, is that clear? Output will be hello all of you, hello everyone dear, everyone भी आएगा, hello everyone, all of you. कि hello everyone हमारा if के scope में आ रहा है, हमने if का scope expand कर दिया है for these two statements. X का स्टेटमेंट एक्सपैंड नहीं किया मैं. अगर अब एल्स का भी स्टेटमेंट एक्सपैंड कर देता हूं, कंडीशन इज ट्रू, स्टिल कंडीशन इज ट्रू, ए इज ग्रेटर देन बी, 17 इज ग्रेटर देन 10, यस कंडीशन ट्रू है, तो ओनली राइट नाउ हेलो एवरीवन विल बी देयर. अब की बार वेट ऑल ऑफ यू विल नॉट बी ऑन स्क्रीन, हेलो एवरीवन, क्योंकि एल्स का भी हमने स्कोप बढ़ा दिया. हमने else में भी curly braces लगा दिए, begin and close and two statements are there and after the else we have nothing to print. So now you have hello everyone. I hope so. It's clear to all of you. Is that clear? This is the role of curly braces. By default, अगर मैं else में curly braces नहीं लगा रहा था, तो बाय डिफॉल्ट इट वॉज वर्किंग लाइक दिस. बाय डिफॉल्ट इट वॉज वर्किंग लाइक दिस, और हमने नहीं लगाया तो अब एल्स में सिर्फ एक स्टेटमेंट है, और अगर हमने इफ में भी नहीं लगाया तो इफ का स्कोप सिर्फ इस स्टेटमेंट के लिए हो गया, ओनली हेलो, तो एरर विल बी देयर बिकॉज एट दिस टाइम एल्स विदाउट इफ हो गया. आई हैव रिपीटेड दिस थिंग. Clear, sir? Okay, that's great. Anyone of you who is still in dilemma ki ye hua kya? Ask me frankly. Warna aage dikkat aayegi fir. Maybe outputs or maybe programs, whatever you will create. If the concept is not clear, problems will be there. Clear? Sure. So, chale aage for the next example. Okay. I am just removing all of this stuff from here. Related to this question, if anyone is having any doubt, ask me. अब हम एक कॉन्सेप्ट यहां पर और डिस्कस कर रहे हैं, एक प्रोग्राम भी डिस्कस कर लेते हैं, नेगेटिव और पॉजिटिव.
हमें एक नंबर यूज़र से लेना है, मैं यहाँ पर ए कर देता हूँ, मे बी 7 इज इनिशियलाइज्ड, मे बी -7, मे बी 44 इज इनिशियलाइज्ड, मे बी -44, एनी वैल्यू कैन बी इनिशियलाइज्ड ओवर देयर, और आई नीड टू चेक जो नंबर है मेरा ए में जो मैं इनिशियलाइज कर रहा हूँ वो नेगेटिव है या पॉजिटिव है। क्या लॉजिक लग सकता है? दिस माय अनदर क्वेश्चन, इसके अंदर भी ये कॉन्सेप्ट है, हमें इफ को अच्छी तरह से उधेड़ना है, गो थ्रू करना है। सो फॉर सच थिंग, अब नाउ आई एम गोइंग टू डिस्कस अनदर लॉजिक, बट बिफोर दिस विद अ न्यू प्रोग्राम प्लीज डू लेट मी नो। नाउ आई नीड टू फाइंड इट आउट, ए में इस समय -44 है और मे बी 44 भी हो सकता है, मुझे सिर्फ ये चेक करना है ए में जो वैल्यू मैं इनिशियलाइज कर रहा हूँ वो नेगेटिव है या पॉजिटिव है। आई वॉन्ट एन आउटपुट, नंबर इज नेगेटिव, नंबर इज पॉजिटिव, क्या लॉजिक मैं यूज कर सकता हूँ? गुड इवनिंग ज्योति, एनी वन ऑफ यू डू लेट मी नो प्लीज, क्या लॉजिक हो सकता है? थिंक अबाउट इट, अगर नहीं हो रहा लॉजिक, नहीं आ रहा, प्लीज रिप्लाई मी नो सो दैट की आई कैन मूव, मैं आगे चलूं। गुड इवनिंग मधु, यस पायल, एक्सीलेंट। अरे ऐसे लिख के मत बताओ, सब कॉपी कर लेंगे, सिर्फ यस और नो में बताओ। एनी वेज, ये तो सबको पता लग गया। सेकेंड क्लास ऑफ सी प्लस प्लस, दिस इज आई थिंक थर्ड क्लास ऑफ सी प्लस प्लस, द सेकेंड क्लास वी कैन से द प्रैक्टिकल सेशन, जो हम प्रैक्टिकली चल रहे हैं वो हमारी सेकेंड क्लास है। फर्स्ट सेशन हमने सारा थ्योरेटिकल डिस्कस किया था। नो नेगेटिव, नंबर इज नेगेटिव इफ 44 में हमारा -44 है, इफ इट इज 44 तो आउटपुट शुड बी पॉजिटिव, इफ इट इज लेस देन 0 हाई। सो लुक एट दिस, इफ जो पायल ने अभी आंसर दिया मैं अभी उसी को कॉपी कर लेता हूं, आई राइट इट हियर काइंड ऑफ, इफ ए इज ग्रेटर देन 0, क्योंकि हमें बताया गया है नंबर लाइन में यही होता है कि जो नंबर हमारा 0 से बड़ा होता है वो 44 होता है, जो नंबर 0 से बड़ा होता है वो नेगेटिव होता है। हाउ इट कैन बी अप्लाइड इन सी प्लस प्लस, वी हैव अप्लाइड इट हियर, इफ ए इज ग्रेटर देन 0 तो कंडीशन इज ट्रू। अगर मेरा होता है यहां पे if a is greater than 0, see out, हम नंबर के साथ लेते हैं पूरा, a आउटपुट ऑपरेटर इज पॉजिटिव, एल्स see out a is negative। So फिलहाल अभी हमारा जो कंडीशन है इट इज ट्रू, तो आउटपुट वुड बी नंबर इज पॉजिटिव, मैं इसको माइनस कर देता हूं, नाउ द कंडीशन बिकम फॉल्स, सो कंट्रोल विल गेट ट्रांसफर्ड टू एल्स पार्ट एंड द आउटपुट वुड बी नंबर इज नेगेटिव, -4 इज नेगेटिव। साइंड अनसाइंड हमने लास्ट में डिस्कस किया था, मैं अभी हल्का सा एक रिकैप दे दूंगा कि साइंड अनसाइंड, और मे बी यू कैन वॉच द रिकॉर्डेड वीडियोज साइंड अनसाइंड के अंदर, हमने बहुत ही, यू आर आस्किंग और टेलिंग साइंड अनसाइंड, मे बी आई एम मिस्टेकन, साइंड और अनसाइंड, यू आर आस्किंग और यू आर टेलिंग, प्रियंका व्हाट इज साइंड अनसाइंड, आई रिपीट, यू आर आस्किंग और टेलिंग व्हाट इज साइंड अनसाइंड। एक साइन अनसाइंड हमारा मॉडिफायर होता है जो हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था, यहाँ पे -4 किया और 4 किया, इससे रिलेटेड कुछ साइन अनसाइन तो नहीं है? प्लीज क्लियर मी, मेघा हेलो मेघा, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया पॉजिटिव नेगेटिव का? नाउ आई एम कमिंग टू द लॉजिक हियर, हम बहुत देर से डिस्कस कर रहे हैं इफ द कंडीशन इज ट्रू, इफ द कंडीशन इज फॉल्स, कंडीशन मेरी ट्रू होगी तो ये पार्ट एग्जीक्यूट होगा, कंडीशन मेरी फॉल्स होगी, अगर ये कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो ये पार्ट एग्जीक्यूट होगा, ये ट्रू फॉल्स क्या है?
एनी वन ऑफ यू बहुत ऐसे डिस्कस कर रहे हैं कंडीशन इज ट्रू कंडीशन गेट सैटिस्फाइड देन द पार्ट ऑफ इफ ब्लॉक विल गेट इनवोक्ड इफ द कंडीशन डजंट गेट सैटिस्फाइड इफ द कंडीशन इज फॉल्स देन एल्स ब्लॉक विल गेट एग्जीक्यूट ये ट्रू फॉल्स क्या है डू लेट मी नो मधु 1 and 0 दैट्स ग्रेट और कोई एनी अदर वन रिप्लाई ओनली 2-3 आर देयर हु इज रिप्लाइंग अगेन एंड अगेन वेर आर रेस्ट ऑफ यू ऑल ऑफ यू पार्टिसिपेट डजंट मैटर आंसर इज राइट और आंसर इज रॉन्ग डोंट बॉदर अबाउट इट गलत दोगे तभी सही होगा बुलियन क्या होता है हमारा बुलियन दैट्स ग्रेट बुलियन हमारा होता है ट्रू एंड फॉल्स इट्स अ बुलियन टाइप ऑफ वैल्यू देयर आर टू वैल्यूज ट्रू एंड फॉल्स मजेदार बात यह है कि यहां पर हमारे पास ट्रू और फॉल्स नाम की कोई चीज ही नहीं है और हम बहुत ऐसे ट्रू और फॉल्स कर रहे हैं आई लेट यू नो दिस इज कमेंट हेयर इन कमेंट्स आई एम राइटिंग ट्रू मीन्स 1 एंड फॉल्स मीन्स 0 तो यहां जो हम डिस्कस कर रहे हैं बहुत देर से ट्रू और फॉल्स ट्रू का मतलब होता है 1 फॉल्स का मतलब होता है 0 तो अगर ये कंडीशन ट्रू है तो ये ऑटोमेटिकली मेरा इंटरनली 1 हो जाता है और अगर ये कंडीशन मेरी फॉल्स है तो कंडीशन जो है मेरा ऑटोमेटिकली 0 हो जाता है तो वो इस 0 और 1 पे इट फाइनलाइज कि मेरा ये पार्ट एग्जीक्यूट होगा इफ ब्लॉक का या फिर एल्स ब्लॉक का पार्ट एग्जीक्यूट होगा इज दैट क्लियर 0 and 1 गुड इवनिंग इज दैट क्लियर टू ऑल ऑफ यू ट्रू फॉल्स कुछ भी नहीं है ट्रू मीन्स 1 फॉल्स मीन्स 0 जब हमारी कंडीशन इवैल्यूएट होती है तो ट्रू का मतलब होता है 1 फॉल्स का मतलब होता है 0 इन्हीं दो वैल्यू के ऊपर डिपेंडेंट होके इफ एल्स का हमको एग्जीक्यूशन मिलता है दैट्स ग्रेट ये भी क्लियर है नाउ आई एम गोइंग इन थर्ड प्रोग्राम वहां पर एक और लॉजिक है एंड रिमेंबर वन थिंग मैं ऐसा क्वेश्चन कोई नहीं पूछूंगा जो हमने डिस्कस ना किया हो तो जो भी हम डिस्कस कर रहे हैं उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे तो ऑल ऑफ यू जस्ट रिकॉल द थिंग्स हमने क्या क्या डिस्कस किया है उसके अकॉर्डिंगली ट्राई टू गिव द आंसर एंड ऑल ऑफ यू पार्टिसिपेट आई एम चेंजिंग द क्वेश्चन नाउ इवन और ऑड अनदर क्वेश्चन इज इवन और ऑड हमें यूजर से एक वैल्यू इनपुट लेनी है उसको चेक करना है और प्रिंट करना है कि नंबर इज इवन और ऑड अब ये भी मैथमेटिकली है ऑल ऑफ यू मस्ट बी अवेयर कि नंबर हमारा अगर 2 से डिविजिबल होता है तो दैट मीन्स नंबर इज इवन एंड इफ इट इज नॉट डिविजिबल बाय 2 तो नंबर इज 0 इन x ले लेते हैं a से बोर हो गए बहुत देर हो गया a a a a नाउ विल यूज अनदर वेरिएबल x इज इक्वल्स टू रैंडमली हमने कुछ भी इनपुट किया एंटर किया 56 आ गया If मुझे चेक करना है कि ये x की वैल्यू 2 से डिविजिबल है या नहीं हाउ आई चेक विच ऑपरेटर आई कैन यूज 56 इज इवन नॉट ऑड आई नीड टू चेक दिस हाउ आई कैन चेक दिस 56 को मुझे डिवाइड करना है 2 से आउटपुट क्या हो सकता है मोड ऑपरेटर एक्सीलेंट आंसर मोड ऑपरेटर C++ में मोड ऑपरेटर कैसे यूज करते हैं हम लोग एक्स मोड परसेंट साइन है वो ये सेड मोड प्यारा सा नाम इसका वैसे मॉड्यूलस होता है निक नेम इसका मोड होता है तो मोड इज अ निक नेम द फुल नेम इज मॉड्यूलस इफ एक्स इज मोड बाय 2 डबल इक्वल्स टू 0 हमने यहां पर लिखा परसेंट साइन जिसको हम बोलते हैं मोड ऑपरेटर इन C++ वी डू नॉट यूज इट इन ऑर्डर टू फाइंड आउट द परसेंटेज वी यूज इट इन ऑर्डर टू गेट द रिमाइंडर मोड ऑपरेटर रिटर्न्स द रिमाइंडर व्हेन यू डिवाइड टू नंबर इट गिव्स द रिमाइंडर तो हमने यहां पे लिखा x इज मोड बाय 2 डबल इक्वल्स टू 0 अगर ऐसा होता है इफ कंडीशन गेट सेटिस्फाइड तो आउटपुट वुड बी फिर से हम x यूज कर लेते हैं डायनेमिक आउटपुट
x is even, anyatha, else means anyatha, x is odd. Is it clear? अरे वाह, that's great, Parul. X mod by 2, तुमने तो पूरा आंसर दे दिया. So 56, फिलहाल 56 के केस में X is mod by 2. X is mod by 2 is equals to 0. Yes, तो number is even, so it will print number is even. थोड़ा सा space दे देते हैं, space नहीं आया यहाँ पे. 56 is even. Number change कर लेते हैं. 57. तो नंबर इज ऑड. यहां पर भी एक क्वेश्चन है. अब लॉजिकली ऑल ऑफ यू गेट रेडी. आई विल आस्क, जस्ट रिप्लाई मी. -15 आउटपुट वुड बी -15. आउटपुट क्या आएगा? आई एम वेटिंग. वेरी इजी क्वेश्चन. एनी वन ऑफ यू? -15 के केस में आउटपुट क्या आएगा? आंसर मी प्लीज. इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. ऑड नॉट. चलो एनीवेज लेके चलते हैं. ऑड और प्लस के केस में ऑड. मैं यहां से ये हटा देता हूं. डबल इक्वल टू जीरो. आई हैव रिमूव्ड इट. नाउ 15. अब आउटपुट क्या आएगा? एरर आएगा या आउटपुट आएगा? नाउ आंसर मी. आउटपुट आएगा या एरर आएगा? व्हाट काइंड ऑफ, क्या होगा मुझे नहीं पता. आउटपुट है या एरर? यू आंसर इट. ट्राई टू आंसर मी. फ्रैक्शन, फ्लोट, व्हाट एल्स? हाँ जी, आई वॉज किसी को मैसेज कर रहा था, सॉरी. आउटपुट क्या आएगा? आउटपुट एक्स इज इवन और एक्स इज ऑड. मुझे 0-1 नहीं चाहिए अभी फिलहाल. एरर, रन टाइम एरर, एरर. ओ माय गॉड, इतने आउटपुट आ गए. आएगा क्या आउटपुट वालों? ज्योति कौन है यहाँ पे? और कौन कौन है आउटपुट वाला? पायल, यहां पर आएगा 15 इज अ वैल्यू विच जो हमारे लिए ऑड है. आउटपुट आएगा 15 इज इवन. आंसर दे दिया मैंने. 15 के लिए बोलेगा यहां पर 15 इज इवन. व्हाई? आंसर मी नाउ. 15 ऑड है, मैं भी कह रहा हूं 15 ऑड है, लेकिन जो हमने प्रोग्राम लिखा है, इफ आई एग्जीक्यूट दिस प्रोग्राम, ये इसको प्रिंट करेगा 15 इज इवन. व्हाई? फिफ्टीन ऑड है, आई डू एग्री विद ऑल ऑफ यू, लेकिन ये इफ आई रन दिस कमबख्त, ये इवन बता रहा है 15 को. प्रोग्रामिंग में क्या गड़बड़ हो गई? चलो एक हम क्या करते हैं, इसको एक 16 देते हैं. 16 तो इवन है, इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो इट विल प्रिंट इट इज ऑड. ये क्या गड़बड़ हो गई? ठीक करना है भाई इस प्रोग्राम को.
Deepali, excellent reply. That's great. Pyle, yes, that's great. Madhu, because we mentioned int, no. Mary, x mode by 2 results 1. For x equals to 1, exactly. This is the answer. Excellent. Superb. X is mod by 2. जब 15 था यहाँ पे, तो हमारे पास remainder आ रहा था 1. 1 means 1. उसने इस condition को satisfy कर दिया, true कर दिया, और उसने बोला कि 15 is even. जब हमने यहाँ पर 16 लिखा, so उसने यहाँ पर 2 mod by, x mod by 2 को evaluate कर दिया, with a 0. Okay, remainder 0 aa gaya. 16 mod by 2, remainder is 0. So condition ho gayi hamari false. Aur agar condition false ho gayi jo satisfy nahi hui, control will get transferred to the else block and it will print x is odd. Is that clear to all of you? Ek bahut hi logical question tha ye, jo ki humne adhura kiya tha yahan par. Initially it was a is mod by 2, double equal to 0. It is a complete condition. अगर हमको सही आउटपुट चाहिए, मैंने यहां से डबल जीरो और डबल इक्वल टू जीरो हटा दिया, तो वो इवन ऑड का सारा गड़बड़ हो गया. अगर मैं यहां डबल इक्वल टू जीरो कर देता हूं, तो इट विल बी करेक्ट नाउ. 16 के केस में वो प्रॉपर अब इवन आ गया. क्या एरर दे रहा है यहां पर? ओ, ए कहां से आ गया? x 16 इज इवन और 15 इज ऑड. एक और यहां पर मेरे पास अभी क्वेश्चन है. ऑल ऑफ यू, फॉर ऑल ऑफ यू ट्राई दिस. मैंने इसको ठीक किया डबल इक्वल टू जीरो दोबारा लिखकर. डबल इक्वल टू दोबारा लिखा तो वो ठीक हो गया. मुझे इसको अभी भी ठीक करना है विदाउट राइटिंग डबल इक्वल टू जीरो. मुझे ये कंडीशन को पूरा नहीं करना. लेट इट बी मिस्ड. आउटपुट मुझे अब सही चाहिए. I want कि 15 के केस में वो odd दे, 16 के केस में even दे. I repeat, I want 15 के केस में odd दे, 16 के केस में even दे, with this condition. तो इसमें मैं और क्या change कर सकता हूँ कि so that कि I can have correct condition. मुझे double equal to zero नहीं लिखना without writing double equal to zero. What other thing I can apply here so that कि I can have a correct output. I'm waiting, all of you. Again, it's a very excellent question. मुझे double equal to zero नहीं लिखना. Let it be missed. और output मुझे सही चाहिए. मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ पे? और क्या कर सकता हूँ? Less than or greater than? What does it mean? Less than or greater than? Kirti Priya, less than or greater than, dear, I'm not getting you. Divide sign, अरे ये भी तो divide sign है, वो तो question दे देगा, जो तुम divide sign, you are telling me, वो तो question दे देगा, उससे तो हमें कोई हमें खेलना ही नहीं है, हमें तो remainder चाहिए. I'll let you know, all of you, please be focused here. हमने एक फर्स्ट क्लास में जो हमारी थ्योरी क्लास हुई थी वहां पर ऑपरेटर्स किए थे और उस ऑपरेटर में मैंने डिस्कस किया था एंड ऑपरेटर और ऑपरेटर एंड लॉजिकल सॉरी नॉट ऑपरेटर. ये तीनों हमारे लॉजिकल ऑपरेटर होते हैं एंड और एंड नॉट. नॉट को हमने डिस्कस किया था कि जो एनओटी नॉट ऑपरेटर है व्हाट इट डज, जिसको हम शो करते हैं बाय दिस साइन. दिस इज योर नॉट ऑपरेटर. बाय दिस साइन वी एड्रेस नॉट ऑपरेटर. What it does? ये not operator करता क्या है? I put it in a comment. Not operator करता क्या है? True को false, false को true. हमने तब discuss किया था in very first class. It converts जो भी value true होगी, उसको false कर देगा. False को वो true कर देगा. तो what I can do here? I can use logical operator over there. मैं इस x mod by 2 को I'll put it in a bracket and I'll use logical operator not over there. This is what we can do here. Try to read this carefully. X mod by 2. सबसे पहले इसको read कीजिए.
x mod by 2, x मेरा 16 है, 16 mod by 2, remainder is 0, 0 means false, false हो गया है, लेकिन not क्या करेगा, not will make it true, so that appropriate message can be given on screen, और अगर मैंने यहां पर 15 दिया है, x mod by 2, मतलब 15 mod by 2 is what, remainder is 1, means true, not क्या करेगा, it will make it false, so that कि control मेरा else में आ जाए, और x is odd print हो जाए, complement, हाँ complement होता है, but here we say it, logical operator, complement का भी मतलब यही है, true को false, false को true, is that clear to all of you now, Java beans visual basic, कुछ हद तक सेम है डियर यूज दीपिका जावा दीन्स बीन्स एंड विजुअल बेसिक दोनों अलग अलग प्रोग्रामिंग हैं बिल्कुल अलग प्रोग्रामिंग है बट हम केस कह सकते हैं कि जैसे विजुअल बेसिक में कंपोनेंट्स वहां पर बने बनाए होते हैं हमें ड्रैग करना होता है यू नीड टू क्रिएट अ फॉर्म तो जावा नेट बीन्स के अंदर भी हम फॉर्म क्रिएट करते हैं देन वी राइट द कोड दोनों की कोडिंग बिल्कुल अलग है सिंटेक्स अलग अलग है यू कांट कंबाइन इट हम दोनों को मिक्स नहीं कर सकते Is that clear, Deepika? दोनों अलग अलग हैं. Let's see 1 hour, 2 hour, 1.5 hour, or 1 hour, 10 minutes. How long we can go? तुम्हारे पास कितना time है? You tell me. Madhupriya. आधा घंटा, एक घंटा, दो घंटा. We'll see. देखते हैं कब तक जाता है इट्स जस्ट पार्ट ऑफ joke. लेट्स सी 1 hour और 1.5 hour कहां तक हम स्ट्रेच कर सकते हैं अभी आई जस्ट मेन आई एम मेनली फोकसिंग ऑन दी कॉन्सेप्ट एक जो कॉन्सेप्ट शुरू हुआ हुआ है हमारा वो कॉन्सेप्ट खत्म हो जाए आई डोंट वॉन्ट टू शिफ्ट इट ऑन अनदर क्लास लेट मी फिनिश इट देन विल सी कि आगे हमें नेक्स्ट कॉन्सेप्ट शुरू करना है या नहीं करना That's great, Gaurav. Ab pad lijiye. Now you have a chance. I'll try to give you excellent logic with all the programs so that ki you can make your concepts clear. This thing clear? Mujhe ek concept aur click hua hai. Abhi humne isse pehle ek question discuss kiya tha. Accept number and print if it is negative or positive. Hame, main usko dobara karta hu. और एक लॉजिक और डिस्कस करते हैं एंड ऑल ऑफ यू ट्राई दिस एंड यू विल एंजॉय डेफिनेटली क्वेश्चन है हमारा नंबर इज नेगेटिव और पॉजिटिव एक्स हमारा 15 है आई एम राइटिंग हियर एक्स इज ग्रेटर देन 0 जो प्रीवियसली हमने किया था कर्ली ब्रेसेस की जरूरत नहीं है सी आउट नेगेटिव सॉरी पॉजिटिव इसको हम एल्स में कर देंगे Here it is. Again, we are back in one question. Negative, positive, wala. Int x equals to 15. If x is greater than 0, see out positive. Else, see out negative. Ye to sabko malum hai. Ek samay 15 mera jo hai, greater than 0 hai. To output would be positive. Aur agar main yahan pe 15 ko minus kar deta hun, to number would be negative. Output aa jayega positive or negative ka. Is that clear? Now, I am changing here number 50. I want first of all reply from all of you. 50. Output kya hoga? Positive or negative? Positive, that's great, positive. If I put something negative value, minus 44, now, try minus 44, will be minus 44, I'm waiting here. Minus 44.
negative, answer would be negative. Sabko aata hai. That's great. Now answer me. Zero. I give you option. Positive bhi de sakta hai. Negative bhi de sakta hai. No output bhi can be there. Error will be there. You decide it. Zero ke liye kya ho sakta hai? Jyoti, ye negative zero ke liye diya hai ya fir pichli value ke liye tha? Now the value is zero. The value of x is zero. Negative or try negative. Kisne bola x negative hota hai? Who told you ki x negative hota hai? Compiler will decide. No, you are a programmer. You are writing a code. You have to decide ki zero ke liye positive aana chahiye ya negative aana chahiye. Decide it now. What it can be? Zero, zero, okay. Jyoti, minus 44 ke liye tumne negative bola tha. It's correct. But now I'm asking for zero. Kya output ho sakta hai? Zero is not positive, neither negative nor positive. Ye bhi mathematically hai. I tell you. यहां पे हमने डिस्कस किया था. नाउ अप्लाई द लॉजिक जो हमने डिसाइड डिस्कस किया था. हमने क्या डिस्कस किया था? अगर इफ हमारा ट्रू होता है, ट्रू, तो दिस पार्ट इफ ब्लॉक विल गेट इन्वोक्ड. और अगर मेरा कंडीशन फॉल्स होता है तो एल्स पार्ट विल गेट एग्जीक्यूट. कंप्यूटर को कुछ नहीं आता, कंपाइलर को कुछ नहीं आता, उसको सिर्फ 01 मालूम है और कुछ नहीं मालूम. रेस्ट यू हैव टू डिसाइड. प्रोग्रामिंग आपने करनी है. What you want, आप किसको क्या show off करना चाहते हो, it's up to you. Zero के लिए इस समय condition true हो रहा है, false हो रहा है? If I say zero, x में zero है, तो I would say zero is greater than zero. Again, zero is greater than zero. Zero zero से बड़ा होता है क्या? No, it is not greater than zero. तो less than भी नहीं है. So that means कि हमने यहाँ पे लिखा है zero is greater than zero, which means condition has become false. तो वो हमको negative देगा. This is the reason. जो negative दे रहे थे, जिन्होंने negative लिखा था with reason, please now onwards write with the reason. अगर मैं इसी को greater than equal to कर देता हूँ, now I have written greater than equals to zero. तो now the condition has become true, it will give positive. So, as I told you, you are a programmer. The way you write the code, the way it will respond, ab hamare haath mein hai, hame zero ko positive, negative dikhana hai, ya fir positive dikhana hai. Is that clear? So, it is in your hand. So, agar condition meri true, main focus rakhna hai condition pe, ki jo humne wahan pe likha hai, wo true aa raha hai, ya false aa raha hai. Okay, so it is in your hand. अब यहां पर मुझको zero के लिए एक appropriate message देना है. Neither negative, sorry, nor positive. So what I can do here? भाई अगर 15 है तो output should be number is positive. अगर minus 15 है तो output should be number is negative. और अगर zero है तो output should be neither negative nor positive. It is zero. What I can add more thing in this code? Payal ne reason diya tha, int value maybe upar chala gaya hoga. I haven't seen. I'm sorry Parul if the reason you have given, it's, I appreciate if the reason is true. Payal, okay. Payal, use else if statement before else, jisko hum bolte hain if else if else ladder. We say it if else if else ladder when we have more than one conditions. Abhi tak sirf ek hi condition thi, positive or negative, subha ya sham, aaj ya kal, garam ya thanda, kala ya gora, isn't it? Sirf do hi possibility the.
Now, if you have more than two possibilities, maybe three, maybe four, maybe five, maybe 10, as many as you can have, it depends on the your program or the logic. So in this case, there are three things. Number can be greater than zero, number can be less than zero, or number can be zero itself. So there are three things. I need three outputs over there depending on the value. So here I need if else if else operator. How I can write if else if else operator jo humara hota hai wo humara kuch is tarike se hai, all of you. If else if else if, and then it is not a syntax, it is a just I am telling you blah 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 blah. Niche tak jate jate jitni bhi hamare paas condition hai, you can continue with the condition, then else block. This is so called if else if else ladder. You can have else if else if else if else if else if as per depending on your conditions. Condition 1, condition 2, condition 3, and so on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, as many as you can have a conditions. Aur uske baad jab no more conditions is left, then you can give else. Ab kuch nahi ho sakta. All the conditions has become false. So now you have only else block. That's it. Nothing more than this. Can I have this? Thank you. Okay. तो दिस इज सिंटेक्स, एक जनरल सिंटेक्स है. इफ एल्स लैडर आल्सो, यस. तो हम इसी को कंटिन्यू करते हैं. मैं इसको दिस इज वन मोर थिंग हियर. आई एम पुटिंग इट द एंटायर थिंग जो मैंने यहां लिखा है इन कमेंट. दिस इज मल्टी लाइन कमेंट. हमारे पास यहां पर बहुत सारे लाइन्स है. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
कमेंट अभी तक हमने डिस्कस किया था, वो जो हम यूज कर रहे थे सिंगल लाइन कमेंट, बाय गिविंग डबल फ्रंट स्लैश, इट इज ओनली फॉर द वन लाइन सिंगल लाइन कमेंट. एंड नाउ आई एम यूजिंग हियर मल्टी लाइन कमेंट. तो मैंने इसको लिखा बट इसको इरेज नहीं किया, लेट इट बी एज इट इज. हम इसके नीचे से अपना कोड शुरू कर देंगे. नाउ आई स्टार्ट ओवर देयर, आई राइट हेयर इफ, उससे पहले एक वेरिएबल ले लेते हैं, x था हमारा इज इक्वल्स टू 20, सी आउट इफ पुट द कंडीशन इज ग्रेटर देन 0, सी आउट. अभी भी एक ही स्टेटमेंट है तो नो कर्ली ब्रेसेस रिक्वायर्ड. हम कोड को थोड़ा छोटा कर देंगे, ये हो जाएगा पॉजिटिव. एल्स इफ, नाउ वी हैव सेकेंड कंडीशन, x इज लेस देन 0, नेगेटिव, देन एल्स. अब नंबर मेरा x से बड़ा भी नहीं है, नंबर मेरा x से छोटा भी नहीं है, नीदर इट इज ग्रेटर देन 0 नॉर इट इज लेस देन 0, तो बचा क्या, मतलब वो सिर्फ 0 ही होगा. तो आई विल राइट सी आउट एल्स के अंदर, नंबर इज 0, नोर नेगेटिव नोर नीदर नेगेटिव नोर पॉजिटिव, वट एवर इट इज यू थिंक सो यू कैन अप्लाई ओवर देयर. नंबर इज पॉजिटिव बिकॉज 20 इज देयर, हम इसको नेगेटिव कर देते हैं, सो नंबर इज नेगेटिव, एंड इफ इट इज 0 तो नंबर इज 0. इन दिस वे यू कैन गिव मल्टीपल कंडीशंस ओवर देयर wherever it is required by using if else if else ladder. Is that clear to all of you? It was a code, ye syntax tha pura, aur ye hamara pura code ho gaya. Hope so it's clear to you.
Okay. We'll take the input C out. We'll ask for the number from the user. Scene X. I'm compiling it. Run this. 66. Number is positive. I compile it and run it again. Minus 99. Number is negative. I'll compile and run it again. 0. Number is 0. Is that clear? This is if, else if, else ladder. We'll go for more programs by using if, else if, else ladder. But before this, I just want to use logical operators. Abhi humne ek not operator use kiya logically. One more question by using a logical operator. Accept character and print if it is vowel or not. How it can be? How you will go? Hame user se ek input lena hai single character. और उसको चेक करना है, प्रिंट करना है कि दैट कैरेक्टर इज वॉवल और नॉट. वॉवल और नॉट, वॉवल की क्या कंडीशन हो सकती है? नाउ एनी वन ऑफ यू, या यू कैन राइट द आंसर रिप्लाई के अंदर, यू कैन राइट द आंसर, डजंट मैटर. वॉवल की क्या कंडीशन हो सकती है? एनी वन ऑफ यू, आई एम वेटिंग हियर. वॉवल कैसे पता लगेगा? वॉवल ए ई आई ओ यू सबको मालूम है आई थिंक. स्विच तो मैंने शुरू ही नहीं किया अभी डियर, स्विच में करेंगे. जो हम यहां भी कर रहे हैं विल ट्राई टू इंप्लीमेंट इन स्विच केस ऑल्सो एंड विल डिस्कस द डिफरेंस कि ऐसे कौन से लॉजिक हैं जो हम इफ एल्स में कर सकते हैं और स्विच में नहीं कर सकते, या स्विच में कर सकते हैं इफ एल्स में नहीं कर सकते. विल डिस्कस इट लेटर ऑन. बट अभी हम इफ एल्स कर रहे हैं, तो इफ एल्स के अंदर ही हमें करना है कि हाउ वी कैन फाइंड इट आउट कि करेक्टर इज वॉवल और नॉट. या तो कॉन्सोनेंट होगा ए ई आई ओ यू, यस सोनिया ए ई आई ओ यू, बट हाउ टू पुट दिस, इसका हम लॉजिक कैसे लगाएंगे विदाउट यूजिंग स्विच केस. मुझे स्विच केस नहीं यूज करना, कैसे कर सकते हैं? Look at this. This time I need to declare first of all character variable. हम character variable के लिए एक ch ले लेते हैं, कुछ भी हम value फिलहाल initialize करा देते हैं, बाद में input ले लेंगे. Let's say I initialize t. But if you remember this thing also we have discussed in theory class in our first session कि जो भी हमारे constant characters होते हैं, constant characters always gets included in a single quotes. Whenever constant character is required to be represented in C++, it always or it must be represented by using a single quote. It must be enclosed by a single quote. So right now, this is what? It's a constant T which is assigned to the declared variable char type CH variable. Now you need to check this. The logic, what you can apply here. If I need to check all of these five values, whatever the values has given over there, I need to check ये t हमारा जो ch के अंदर assigned है वो vowel है या नहीं. If ch is equals to a, another is e, ch double equals to e, ch double equals to i. You need to check this again and again by writing like this. CH double equals to O. CH double equals to U. हमने लिखा CH maybe A हो सकता है, maybe O हो सकता है, A हो सकता है, E के equal हो सकता है, I के equal हो सकता है, O के equal हो सकता है,
यू के इक्वल हो सकता है, ए ई आई ओ यू, अगर इनमें से किसी भी एक के इक्वल है तो इट शुड प्रिंट वॉवल, अदरवाइज अन्यथा else सी आउट नॉट वॉवल। That clear? किसी को कोई ऑब्जेक्शन इस प्रोग्राम में? अरे वाह, प्रियंका ने तो मुझसे पहले आउटपुट दे दिया, दैट्स ग्रेट। x इक्वल्स टू a, x इक्वल्स टू i, लेकिन प्रियंका यू हैव यूज्ड सिंगल इक्वल टू, वी आर कंपेयरिंग इट हियर, इट्स अ कंपैरिजन ऑपरेटर, और जब भी हमें इक्वालिटी कंपेयर करनी होती है यू नीड टू यूज डबल इक्वल्स टू। सिंगल इक्वल टू जो होता है हमारा, दिस इज फॉर असाइनिंग एन ऑपरेटर, असाइनमेंट ऑपरेटर। यहां तो जो o है मेरा वो इस सी एच में स्टोर हो जाएगा, तो जो सिंगल है हमारा, सिंगल ऑपरेटर, इट इज एन असाइनमेंट ऑपरेटर। हियर आई एम गोइंग टू कंपेयर, इन ऑर्डर टू कंपेयर, डजेंट मैटर इट्स एन इंटीजर, इट्स अ कैरेक्टर, वट एवर इट इज, वी नीड टू यूज डबल इक्वल टू ऑपरेटर, इट्स अ लॉजिकल ऑपरेटर। प्रियांक, पाइप ऑपरेटर यूज्ड, दैट्स ग्रेट प्रियांक, you got it, I have missed intentionally, just wait for a while, let's see ki aur kya kya reply aate hain. Priyank, it's good, I will use pipe operator, just wait. Other than this, Priyank, try other than pipe, because just to type in speed, Priyank Tiwari, Priyanka Tiwari, acha theek hai, matlab tumhe malum tha Priyanka, speed के चक्कर में जल्दी जल्दी से आंसर हो जाए तो यू यूज सिंगल इक्वल टू, बट एनीवेज जिनको अगर नहीं क्लियर था या नहीं रिकॉल था उनको रिकॉल हो जाना चाहिए, डबल इक्वल टू इज फॉर द कंपैरिजन, सिंगल इक्वल टू इज फॉर द असाइनमेंट ऑपरेटर। मुझे यहां पर प्रियंक राणा ने बोला है यूज द पाइप ऑपरेटर, पाइप ऑपरेटर क्या होते हैं, लुक एट दिस, आई हैव इंटेंशनली अभी मैंने इसको मिस किया है, मिस हियर, देर आर मोर देन वन वैल्यूज जिससे मैं कंपेयर कर रहा हूँ, ए है, ई है, आई है, ओ है और यू है। जब मैं इन वैल्यूज को कंपेयर कर रहा हूँ इन अ सिंगल लाइन, तो उसको मैं सेपरेट कैसे करूँगा, हाउ कंपाइलर विल गेट टू नो कि मुझे इसको चेक कैसे करना है। कोमा तो बिल्कुल अलाउड नहीं है, लॉजिकल ऑपरेटर जो हमें यहाँ यूज करना है, देयर आर टू लॉजिकल ऑपरेटर्स जो बचे हमारे पास, एक है एंड और एक है पाइप ऑपरेटर, सॉरी पाइप ऑपरेटर, दीज आर कॉल्ड पाइप ऑपरेटर। ये कीबोर्ड में एक ही बार मिलेगा, इट इज जस्ट अबव द एंटर की, यू कैन फाइंड इट आउट बाय प्रेसिंग अ शिफ्ट की, यू कैन हैव इट एंड यू नीड टू प्रेस इट ट्वाइस, सो दिस इज सो कॉल्ड पाइप और टेक्निकली नोन एज और ऑपरेटर, ये हमारा और ऑपरेटर है। एंड और ऑपरेटर भी हमने डिस्कस किया था थ्योरी सेशन के अंदर कि वेन यू हैव मोर देन वन वैल्यू एंड द कंडीशन इज समथिंग लाइक दिस कि एक से ज्यादा वैल्यू हमारे पास है या एक से ज्यादा कंडीशन है, एंड वी वांट इनमें से कोई भी एक कंडीशन या एक वैल्यू सैटिस्फाई होना बहुत जरूरी है, एट दैट टाइम वी यूज और ऑपरेटर। तो और इट्स कैन बी यूज्ड, कैन बी रिटन बाय यूजिंग एन पाइप ऑपरेटर। अभी भी यहां पर एक चीज मिस है, आई वांट टू सी कि हु कैन रिप्लाई इट। और ऑपरेटर विल यूज एक्स ए ई आई ओ यू, नहीं ऐसा नहीं होता, डबल इक्वल टू जीरो हम एक साथ यूज नहीं कर सकते, प्लीज सॉरी डियर। लॉजिकली और ठीक है, प्रियंका मिश्रा और ठीक है, अभी भी यहां पर एक छोटा सा प्रॉब्लम है, एरर इज देयर, मैंने इंटेंशनली ये दोनों चीजें छोड़ी थी, और तो क्लियर हो गया, एक और है यहां पर, यह प्रियंका ने क्लियर करा दिया कि यहां पाइप ऑपरेटर आएगा। एनी वन ऑफ यू जस्ट फाइंड द एरर्स, आउटपुट के साथ साथ हमें सिंटेक्स भी लर्न करना है। प्रियंका मिश्रा और बिल्कुल ठीक है डियर, मुझे अब यहां पे एक अभी भी एक एरर है, ट्राई टू गिव रिप्लाई, एक्सीलेंट, सिंगल कोट्स, नंबर ऑफ टाइम वी हैव डिस्कस्ड कि जब हमारे पास स्ट्रिंग और करेक्टर वैल्यू होती है, स्ट्रिंग हमारे डबल कोट्स में आते हैं, character value must be enclosed in single quotes, अभी हमने पीछे भी discuss किया और यहाँ ऊपर भी हमने T को, look at this, T को single quotes में represent किया हुआ है, this is a constant character,
तो यहाँ पे तो ए और ई के लिए आई के लिए एरर आ जाएगा कि ये ए ई आई ओ यू क्या है. इफ आई कंपाइल दिस यू विल हैव देन एरर. लुक एट दिस ए ई आई ओ यू अनडिफाइंड सिंबल. तो हमें इसको ठीक करना है. दीज आर द वैल्यूज जिसके साथ हम वेरिएबल की वैल्यू को कंपेयर कर रहे हैं. यू नीड टू पुट इट इन अ सिंगल कोट्स ए ई आई ओ यू. इन दिस वे दिस इज व्हाट नाउ द कंडीशन हमारी कंप्लीट हुई है. इफ सी एच इज डबल इक्वल्स टू ए सी एच की वैल्यू ए के इक्वल है या फिर और मतलब या फिर सी एच इज डबल इक्वल्स टू ई या फिर सी एच इज डबल इक्वल्स टू आई या फिर सी एच इज डबल इक्वल्स टू ओ या फिर और ऑपरेटर सी एच इज डबल इक्वल्स टू यू. इट्स अ चॉइस कि इनमें से अगर कोई भी एक ट्रू होता है देन वोवल अदरवाइज नॉट ए वोवल. लेट मी कंपाइल एंड रन. टी ये टी के लिए आउटपुट आया है नॉट वोवल क्योंकि हमने यहां पर टी असाइन किया हुआ है. इफ आई चेंज अ वैल्यू विद आई वोवल व्हाई इट इज सो बिकॉज इन दिस केस सी एच इज इक्वल्स टू ए इट इज फॉल्स सी एच डबल इक्वल्स टू ई इट इज फॉल्स सी एच डबल इक्वल्स टू आई इट इज ट्रू. वी आर हैविंग फाइव वैल्यूज इन फाइव में से एक वैल्यू हमारी ट्रू है रेस्ट इज False. Four conditions are there which are false. But the entire जो हमारा result होगा the compiler will return that is a satisfactory result means true means one. It will print vowel. और अगर नहीं होता जैसे पिछली बार हमारे पास टी था टी के केस में वो कहीं भी सेटिस्फाई नहीं हुआ एक बार भी सेटिस्फाई नहीं हुआ ना ए से ना ओ से ना आई से ना ओ से ना यू से तो वो हमारा फॉल्स हो गया. उससे पिछली बार दिया था नॉट वोवल दिस टाइम वोवल. लेट मी कंपाइल एंड रन दिस वोवल. इज दैट क्लियर टू ऑल ऑफ यू. ओके यू टोल्ड मी प्रियांक आई नो यू नो दिस थिंग आई डू एग्री. Can you please change to get input? Yeah. Okay. हम यहाँ पर input ले लेते हैं. See out. Enter. Character. Scene ch. हमने user से एक character input लिया. Enter a character. Scene ch. Ch एक हमारा character variable है, which is declared above. User will input a character and whatever the character will be entered by user, you can give a output. R, not vowel. U, it is vowel. A, it is vowel. P, not vowel. Remember one thing, input only single character. If you try to input more than one character, that will be a string. We'll discuss it later on by maybe next class, maybe next to next class, it depends. So just wait for a string. Abhi hum sirf character discuss kar rahe hain, so just be focused on a single character. Is that clear to all of you now? And other than this, I'm trying so that we can have some frequent class, not only weekends, only for the Saturdays. For that process, it's a matter of 2 or 3 days. Uske baad, I'll try to give you maybe a regular, maybe an alternates. Let's see, kya schedule banega. Then we'll be having some speed over there. We'll try to finish it out. So, tab tak ke liye, all of you please see once again all of the videos, the previous videos jo hum log cover kar chuke hain. If someone is new, someone has joined today only. Or if you have any doubts, you can write us or I'll see you in next class where we'll discuss switch case. Then we'll go for the difference between switch case and if else with some more programs. By next class, I'll give you some more programs to write there.
you need to try with the logical operators and or and blah blah blah, whatever will be there. So till the time, all of you, bye. Now in the next section you'll be having for the Java NetBeans. Just attend maybe in another 5 or 10 minutes. Bye all of you. Bye.